सोशल मीडिया के माध्यम से इस ट्रक ड्राइवर ने करोड़ों का घर खड़ा कर दिया। इसके अलावा ये गांव के दिखने वाले साधारण से लोगों ने दुनिया का सबसे बड़ा कुकिंग चैनल बना दिया। पुराने कपड़ों की सिलाई करने वाले ये आज फैशन की मिसाइल है। एक रसोइये की भी आज ऑनलाइन डिमांड है। शुरू में खुद के ऊपर डाउट करने वाला आज लोगों का मोटिवेशन है। राजस्थान के मिस्टर इंडियन हैकर आज कंटेंट की मिसाल है। आज तो गवर्नमेंट भी इन्फ्लुएंसर को बढ़ावा दे रही। तो फिर द लविंद्र को फॉलो करके सभी को शेयर करके बताओ कि टाइम तो लगेगा, लेकिन वो टाइम होगा अभी।